Hello students, I welcome you all. In the last class, I have discussed about how to form transfer function from state space model and how to analyze the stability of a state space model. Today, I am going to discuss the concept of controllability and observability. So let us discuss. So controllability means if you are able to control all state variables, then we can say that the state space model is controllable. To control all the state variables. So what does it mean is, if on the application of input, इफ ऑन द एप्लीकेशन ऑफ इनपुट हमने इनपुट एज्यूम किया कि यू टी इफ वी कैन फोर्स द सिस्टम स्टेट्स इफ वी कैन फोर्स द सिस्टम स्टेट्स दैट इज फ्रॉम एक्स जीरो टू एक्स टी in finite time t, then we can say that the system is state space model is controllable. So what does it mean if only on the application of input we can derive the system states from any initial state to a particular state in finite time t, then we can say that the particular state space model is controllable. We always talk about the state space model controllability and observability because state space model of is not unique. It can be of observable canonical form, controllable canonical form or Jordan form. So now let us discuss what do you mean by observability. So observability means if we can measure all the state variables. As I already told you that the state variables are internal to the system. So there may be the cases where we can't measure all the state variables. So what observability define is, if we can measure all the state variables of a state space model, then we can say that the state space model is observable. So to explain it more, if only the knowledge of output we can determine all the states, then we can say that state space model is observable. So controllability is totally dependent on input and observability will depend upon the output. Now let us check how to test the controllability and observability. So first I am going to discuss how to test controllability. So for that, what you required is, you required a input matrix B and state space matrix A. Then you have to form a controllable matrix QC, which is equals to B, AB, A square B up to A to the power N minus 1 into B, where N is number of state variables. So what is given by Kalman is,
which is also known as Kalman test of controllability. If the rank of this controllable matrix is equals to n, that is number of state space variable, then we can say that the state space model is controllable. Or what in simplification we can say that rank n means if determinant of matrix QC is not equals to 0, then we can say that the state space model is controllable. Now let us discuss how to check observability. In observability test given by Kalman, two matrices are required, that is output matrix C and state space matrix A. So first of all, we have to form a observability matrix Q naught, which is written as C transpose A transpose C transpose A transpose square C transpose up to A transpose n minus 1 into C transpose. Or you can also write it as Q naught equals to C AC So we can also write QC as, sorry, Q naught as C, CA, CA square up to CA n minus 1. So if rank of Q naught or observability matrix is equals to P, here P is number of outputs in state space model, then we can say that the state space model is controllable. Rank P means if determinant of Q naught is not equals to 0, then we can say that the state space model is observable. The rank of Q naught is P cross P, where the rank of controllability matrix is equals to n, then we can say it is controllable. And order of QC is always equals to n cross n, whereas order of Q naught is equals to P cross P always. Okay. Now, what happens in some cases is we have to determine if the system is not controllable and unobservable, then how many states are controllable and how many states are observable. In that case, what we will do is, let us take an example of 3 cross 3 matrix. So I have taken an example of 3 cross 3 matrix. This is controllability matrix, which is written as A, B, C, D, E, F, G, H, and I. So this is controllability matrix. If we are assuming, there are two cases. Determinant of QC not equals to 0. In that case, the state space model is controllable. Whereas, if determinant of QC is equals to 0, then we can say it is uncontrollable. Okay, then in the case of uncontrollable, we want to know how many states are controllable. So let us check for n minus 1 states. ठीक है, n minus 1 के केस में हमें क्या करना पड़ेगा? इस केस में n कितना है? n is 3, तो n minus मतलब 1. So you have to form sub matrices of 2 cross 2. 2 क्रॉस 2 के सब मैट्रिसेस फॉर्म करनी पड़ेगी क्यूसी से. तो कितनी पॉसिबिलिटी है? फर्स्ट सब मैट्रिक्स ऑफ 2 क्रॉस 2 इज दिस वन ए बी सी डी. सेकंड इज ऑफ बी सी ई एफ. थर्ड हो जाएगी डी ई जी एच एंड फोर्थ विल बी ई एफ एच आई. तो इफ
एनी डिटर्मिनेंट, मतलब हाँ अगर चार मैट्रिक्स बनी है और चारों में से कोई भी डिटर्मिनेंट नॉन जीरो है तो हम बोलेंगे एन माइनस वन स्टेट्स आर कंट्रोलेबल, मतलब टू स्टेट्स कंट्रोलेबल हो जाएगी। अगर कोई भी डिटर्मिनेंट चारों मैट्रिक्स में से किसी भी एक का डिटर्मिनेंट नॉट इक्वल टू जीरो हो जाता है तो हम बोल रहे हैं थ्रू इट्स स्टेट्स आर कंट्रोलेबल। और अगर ऑल डिटर्मिनेंट, जो चार मैट्रिक्स फॉर्म हुई इन सबके डिटर्मिनेंट इक्वल टू जीरो है देन वी कैन से कि जो दो स्टेट्स है वो भी अनकंट्रोलेबल है। नाउ यू विल चेक फॉर एन माइनस टू केस। एन माइनस टू मतलब सिंगल स्टेट कंट्रोलेबल है या नहीं। इस केस में हम क्या करेंगे, सिंगल सिंगल एलिमेंट के मैट्रिक्स फॉर्म करेंगे ए बी सी डी ई एफ जी एच आई, तो हमारे पास नाइन एलिमेंट्स मिल जाएंगे। अगर ये नौ नौ एलिमेंट्स नॉट इक्वल्स टू जीरो है, में से कोई भी नॉट इक्वल्स टू जीरो है तो हम बोलेंगे कि वन स्टेट इज कंट्रोलेबल। ठीक है, अगर सब जीरो है जो कि हमें पहले ही दिख जाएगा, अगर जीरो क्रॉस जीरो मैट्रिक्स है तो ऑब्वियसली वो अनकंट्रोलेबल ही होगी। तो जनरली ये केस होगा कि वन स्टेट इज कंट्रोलेबल, क्योंकि ये तभी हो सकता है जब सब जीरो हो जाए, मतलब ये नल मैट्रिक्स हो। अगर नल मैट्रिक्स है तो ऑब्वियसली ये अनकंट्रोलेबल है और उसकी कोई भी स्टेट में कंट्रोलेबल नहीं है। सिमिलरली ऑब्जर्वेबिलिटी के केस में भी यही होगा। ऑब्जर्वेबिलिटी के केस में हम पहले पी क्रॉस पी मैट्रिक्स का फाइंड आउट करेंगे। अगर पी क्रॉस पी मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट, जैसे डिटर्मिनेंट क्यू नॉट इज नॉट इक्वल टू जीरो है, तब तो हमें पता लग गया कि वो ऑब्जर्वेबल है। बट अगर डिटर्मिनेंट क्यू नॉट इक्वल टू जीरो आया तो हमें वही सेम केस रिपीट करना पड़ेगा, पहले पी माइनस वन के लिए देन पी माइनस टू के लिए एंड सो ऑन। नाउ लेट अस टेक सम ऑफ द एग्जांपल्स टू ऑप चेक कंट्रोलेबिलिटी एंड ऑब्जर्वेबिलिटी। सो द मैट्रिक्स ए इज गिवन टू यू एस 0 1 2 1 माइनस 3, बी मैट्रिक्स इज गिवन टू यू एस 0 1 1 एंड सी मैट्रिक्स इज 1 1। सो दिस वी हैव गिवन इन द क्वेश्चन। यू हैव टू चेक द कंट्रोलेबिलिटी एंड ऑब्जर्वेबिलिटी। सो फॉर कंट्रोलेबिलिटी वॉट यू हैव टू फॉर्म इज, यू हैव टू फॉर्म अ कंट्रोलेबल मैट्रिक्स दैट इज बी ए बी, बिकॉज एन इज इक्वल टू टू हेयर, सो ए एन माइनस वन मीन्स ए ओनली। सो दिस मैट्रिक्स लास्ट फॉर ए बी। सो वॉट वी हैव टू डू इज वी हैव टू फाइंड द मल्टीप्लीकेशन ऑफ अ मैट्रिक्स ए इंटू बी। सो ए इज 0 1 2 माइनस 3 एंड बी इज 0 1। सो टू मल्टीप्लाई टू मैट्रिक्स वॉट यू हैव टू डू इज यू हैव टू मल्टीप्लाई फर्स्ट एलिमेंट विद दिस 0 विद 0 विच इज इक्वल टू 0 प्लस 1 इंटू 1 सो विच इज इक्वल टू 1। दिस मैट्रिक्स इज ऑफ द ऑर्डर ऑफ 2 क्रॉस 2 एंड दिस मैट्रिक्स इज ऑफ द ऑर्डर ऑफ 2 क्रॉस 1। सो द ओवरऑल मैट्रिक्स ए बी विल बी ऑफ द ऑर्डर ऑफ 2 क्रॉस 1। सो द नेक्स्ट एलिमेंट इज 2 इंटू 0 विच इज 0 माइनस 3 इंटू 1 विच इज माइनस 3। सो ए बी इज इक्वल टू 1 एंड माइनस 3। सो इफ आई राइट बी एस 0 1 एंड ए बी एस 1 एंड माइनस 3 एंड डिटर्मिनेंट ऑफ क्यू सी इफ आई आर गोइंग टू फाइंड आउट विच इज इक्वल टू 0 इंटू माइनस 3 0 एंड माइनस ऑफ 1 इंटू 1 सो वी विल फाइंड इट आउट एज इक्वल टू -1 विच इज नॉट इक्वल टू 0। इट मीन्स दिस स्टेट स्पेस मॉडल इज कंट्रोलेबल। नाउ फॉर ऑब्जर्वेबिलिटी वॉट वी हैव टू डू इज वी हैव टू फाइंड आउट ऑब्जर्वेबल मैट्रिक्स दैट इज क्यू जीरो। क्यू जीरो इज इक्वल टू सी ट्रांसपोज इंटू ए ट्रांसपोज सी ट्रांसपोज, बिकॉज एन इज इक्वल टू 2 सो एन माइनस 1 विल बी इक्वल टू 1 ओनली।
the matrix will be this. We have to find out the multiplication of A transpose into C transpose. So A transpose is, we just have to transpose the matrix row with column. So 0, 1, first row is written as column 0, 1, and second row is written as second column 2 minus C. So this is A transpose, and C transpose is this row with column. So 1, 1. When you multiply it, you will find out 0 into 1 is 0 plus 2 into 1 is 2. So we can write it as 2. 1 into 1 is 1 minus 3 into 1 is minus 3. So 1 minus 3 is equals to minus 2. So we have find out A transpose into C transpose. Now what we can do is, we have to put the value in Q naught. Observability matrix में हम इनकी values लिखेंगे, हमें क्या मिलेगा? Q naught is equals to C transpose. तो C transpose क्या है? 1, 1. And A transpose, C transpose अभी हमने find किया 2 into minus 2. If you will find out a determinant Q naught for observability test, you will find out it is equals to 1 into minus 2 minus 2 into 1. So it is equals to minus 2 minus 2, which is equals to minus 4, that is not equals to 0. So the system is, state space model is observable. ठीक है, तो ये जो state space model है, both controllable and observable. ठीक है, आप कभी कभी ऐसा भी आ सकता है कि condition बताओ, किस कंडीशन पर कंट्रोलेबल होगा, उस केस में हम डिटरमिनेंट को जीरो करके कंडीशन को फाइंड आउट करेंगे. लेट अस टेक एन एग्जांपल फॉर दैट आल्सो. सो यू हैव ए मैट्रिक्स व्हिच इज इक्वल्स टू 1 0 0 1 and B matrix is equals to P and Q, and you have given that the system is controllable. Agar system controllable hai, to find the conditions find out karni hai. To hum sabse pehle kya karenge, QC formulate karenge, wo kya hoga, B and AB. Theek hai, B kya hai hamara, P into Q, P और Q है, A भी मुझे find out करना है, तो A भी क्या है, 1, 0, 0, 1, and B is P, Q, तो हम जब multiply करेंगे, तो we'll find out that this AB is equals to 1 into P plus 0 into Q, which is equals to P, and 0 into P plus 1 into Q, which is equals to Q, तो हमें मिल गया कि ये क्या है, P Q. So we'll find out that determinant of QC is equals to PQ minus PQ, which is equals to 0. तो कोई भी condition exist नहीं करती जिसमें system controllable हो. तो system is uncontrollable always. ठीक है. अब हम कंसीडर करते हैं केस जहां पर P एंड माइनस Q कर दिया मैंने, और हम बोल रहे हैं कि सिस्टम कंडीशन फाइंड आउट करो जब सिस्टम बिहेव करे एज अ कंट्रोलेबल वन. तो हमने यहां पर क्या किया, P और यहां पर माइनस Q, देन AB विल बी फाइंड आउट अगेन. सो विल फाइंड आउट इट एज the matrix is, A matrix has also been changed to 1, 0, 1, 1. So, A wali matrix aise ho jayegi. So, first matrix 1 into P plus 0 minus Q, which is equals to P only. Ye same hi rahega. Next matrix kya ho jayegi? Next element kya ho jayega is matrix ka? 1 into P or minus Q. So, it is now P minus Q. So, AB matrix is now changed to P minus Q. Ab hum bol rahe hai ki system controllable agar hai,
to find out the condition. What we have to do is we have to find out the determinant. So we will find out it as equals to P into P minus Q minus P into minus Q should be equals to 0. What we can write it as P square minus PQ, and this is equals to plus PQ because minus minus plus. So this is cancel out. You can find it out P square equals to 0. That means P should be equals to 0. For the system to be controllable in this case, ठीक है? ऐसे questions भी कई बार आ जाते हैं exam में. Now we will discuss कि दो तरीके के state diagram formation कर सकते हैं हम, phase variable form और canonical variable form में, और फिर उससे state space model कैसे obtain करते हैं, ठीक है? तो first we are going to discuss phase variable form. ठीक है, phase variable form में क्या करना होता है हमें, state diagram जो होता है वो दो form में होता है, phase variable form and canonical variable form, और फिर हम state space model obtain करेंगे इस case में. In phase variable form हमें क्या पता है, we have transfer function ys upon us which is equals to, let us take 3s plus 8 upon s square plus 6s plus 8. Phase variable form में पहले हमें इस transfer function को convert करना है. तो what you have to do is, you have to take highest power common of the denominator. अगर मैं highest power common ले लूँ, तो ये क्या हो जाएगा? 3s plus 8, s square मैंने common ले लिया, तो s square common ले लिया, तो यहाँ पर क्या बचेगा? 1 plus 6s upon s square plus 8 upon s square. इस s square को हम numerator से divide कर देंगे, तो we can write it as 3s upon s square plus 8 upon s square upon 1 plus 6 by s plus 8 upon s square. ऐसे लिख सकते हैं, इसको और simplified करके हम लिख सकते हैं 3 by s plus 8 by s square upon 1 minus 6 by s to minus 8 by s square. ये कैसा formation है? This is Mason-Gain formula representation. ठीक है, Mason-Gain में क्या करते हैं हम? We'll find that out P1 delta 1 plus P2 delta 2 and so on up to delta. And delta is 1 minus sum of gain of loops of non-touching loop plus sum of product of gain of two non-touching loop and so on. So, हमने उस form में convert कर दिया, इसलिए 1 minus के form में लिखा है. हमारा transfer function कुछ इस तरीके से हो गया. ये forward path gate P1 into delta 1 is 1 always and this is P2 and delta 1 we have taken 1 always. अब इससे मुझे signal flow graph formulate करना है. हम कैसे formulate करेंगे? We have ys upon us equals to 3 upon s plus 8 upon s square upon 1 minus 6 upon s minus 8 upon s square. ठीक है, ये तो loops है, हमें पता है कि ये तो loop gain है, ये हमारा forward path है. तो अगर हम first को देखें, तो first हमारा क्या है? देखो, एक मुझे पता है कि input तो हमारा होगा ही हमेशा, तो हमने define कर लिया कि input us है. अब मैं आइडेंटिफाई कर पा रही हूँ कि दो इंटीग्रेटर्स लगे सिस्टम में, वन अप बिकॉज वन अपॉन एस स्क्वायर है, तो हमने दो इंटीग्रेटर्स बना दिए. दिस इज वन अपॉन एस और अनदर इज आल्सो वन अपॉन एस, क्योंकि मुझे वन अपॉन एस स्क्वायर चाहिए, तो ऐसे दो इंटीग्रेटर कैस्केड में कनेक्ट कर दिए. ठीक है, ये हमें पता है. अब वाई एस क्या है? वाई एस एक तो है 3 इंटू वन अपॉन एस. ठीक है, तो हम अगर इस यूएस को मैं यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दू, तो वाई एस क्या हो जाएगा? 3 इंटू वन अपॉन एस इंटू यूएस प्लस 8 इंटू वन अपॉन एस स्क्वायर इंटू यूएस अपॉन ये जो हमारा डेल्टा बन रहा है वो तो है. तो मुझे क्या करना है वाई एस ऑप्टेन करने के लिए? एक तो मुझे यूएस को वन अपॉन एस और 3 से मल्टीप्लाई करना है. ठीक है, तो हम क्या करेंगे?
दो इंटीग्रेटर्स तो हमने फॉर्म कर दिए, वन अपॉन एस। अभी मुझे सिंगल इंटीग्रेटर ही चाहिए, ठीक है, और वो कहाँ से आ रहा है, यूएस से। कितना गेन का, 3। तो यहाँ पर अगर मेरा इनपुट यूएस है तो यूएस से एक हमने गेन बनाया 3 का, और उसको मल्टीप्लाई मुझे किससे करना है, वन अपॉन एस से। तो 3 इंटू यूएस, ये तो 3 इंटू यूएस बन गया इंटू वन अपॉन एस, तो ये हमारा एक वाई वन बन गया। अगर इसको मैं वाई वन मानू, इसको मैं वाई टू मानू, तो वाई टू क्या है, 8 इंटू यूएस इंटू वन अपॉन एस स्क्वायर। तो ये दोनों तो वन अपॉन एस स्क्वायर है ही, प्लस 8 इंटू यूएस होना चाहिए। तो अगर मैं यूएस को 8 से मल्टीप्लाई कर दूं तो ये हमारा क्या हो जाएगा, 8 इंटू वन अपॉन एस स्क्वायर, ठीक है। और ये जो हमें आउटपुट मिलेगा, बिकॉज 8 इंटू वन अपॉन एस स्क्वायर प्लस 3 इंटू यूएस, दिस इज अवर आउटपुट वाई। तो हमने इसको वाई से डिनोट कर दिया। अब ये तो फॉरवर्ड पाथ बन रहा है, अब हमें लूप भी बनाना है। तो फर्स्ट लूप इज -6/s, तो ये 1/s है, -6/1/s, और -8/s स्क्वायर, एक जो लूप बनेगा इसका गेन क्या हो जाएगा, -8। तो इस तरीके से हमने इस ट्रांसफर फंक्शन से सिग्नल फ्लो ग्राम फॉर्मुलेट कर दिया इन फेस वेरिएबल फॉर्म। अब हमें क्या करना है, इन सिग्नल फ्लो ग्राफ यू हैव स्टडीड दैट आउटपुट ऑफ द इंटीग्रेटर विल बी टेकन एज स्टेट वेरिएबल्स। तो अगर ये आउटपुट है इंटीग्रेटर का, तो इसको x1 डिफाइन कर लिया, इसको x2 डिफाइन कर दिया। तो हमें क्या ऑब्जर्व हो पा रहा है, अगर यहां पर x1 डॉट है तभी तो उसका इंटीग्रेशन x1 मिलेगा, सिमिलरली यहाँ पर x2 डॉट है तभी उसका इंटीग्रेशन हमें x2 मिलेगा, ठीक है। तो हमें x2 डॉट और x1 डॉट पता लग गया, तो वी कैन राइट इट एज x1 डॉट को हम कैसे लिख सकते हैं, x1 डॉट पे क्या क्या आ रहा है, एक तो 3 इंटू यू आ रहा है, तो हमने 3u लिख दिया, और क्या आ रहा है, -6 इंटू x1 आ रहा है, तो -6x1 प्लस 3u, और साथ में एक और क्या आ रहा है, ये क्या वेरिएबल प्रेजेंट है इसमें, x2 भी प्रेजेंट है, तो दिस इज x2, क्योंकि इस नोड को हमने x2 माना हुआ है, तो दिस इज x2, तो हमने x2 को ऐड कर दिया। सिमिलरली मुझे अगर x2 का डॉट लिखना है, तो x2 डॉट मतलब यहाँ पर है, तो यहाँ पर कौन कौन से इनपुट आ रहे हैं, इनकमिंग ब्रांचेस क्या है, एक तो 8 इंटू यू, देन -8 इंटू x1, -8 इंटू x1 आ रहा है, -8 इंटू x1, और कोई ब्रांचेस नहीं आ रही, इनकमिंग ब्रांचेस हमें सिर्फ ऑब्जर्व करनी है, तो इनकमिंग ब्रांचेस यही दो थी, तो x2 डॉट पता लग गया, ठीक है। अब इससे हम स्टेट स्पेस मॉडल लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं, क्योंकि हमें x1 डॉट पता है, x2 डॉट पता है, द टर्म्स ऑफ x1 x2, तो वी कैन राइट इट एज x1 डॉट हम कैसे लिख सकते हैं, x1 डॉट x2 डॉट, क्योंकि दो स्टेट वेरिएबल प्रेजेंट होंगे, बिकॉज नंबर ऑफ इंटीग्रेटर्स विल डिसाइड द नंबर ऑफ स्टेट वेरिएबल्स, तो दो इंटीग्रेटर है तो दो स्टेट स्पेस वेरिएबल होंगे, ठीक है। तो हम इस इक्वेशन से मैट्रिक्स फिल कर देंगे, x1 डॉट इज इक्वल टू -6x1, सो -6 विल बी देयर, प्लस x2, सो 1 विल बी हियर, प्लस 3u, सो दिस इज 3। सिमिलरली x2 डॉट विल बी -8 इंटू x1 प्लस 0 इंटू x2, क्योंकि x2 का कोई वेरिएबल ही नहीं है, प्लस 8 इंटू u, ठीक है। तो हमारे को ए मैट्रिक्स पता लग गई, ये भी ए मैट्रिक्स पता लग गई, और y क्या होगा, y हम यहाँ पर देख पा रहे हैं, दिस इज अपन, ये हमारा y ऑफ s है, ठीक है। तो y वी कैन राइट इट एज 1 इंटू x1, x1 का ही तो है ये, तो y इज 1 0 x1 x2, सो इन दिस वे वी कैन फॉर्म द स्टेट स्पेस मॉडल, ठीक है। तो फेस वेरिएबल फॉर्म में हमें क्या करना है, फेस वेरिएबल फॉर्म में सबसे पहले जो ट्रांसफर फंक्शन है उसकी हाईएस्ट पावर जो है डिनोमिनेटर में, उससे न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर को डिवाइड कर देना है। देन वी हैव टू कन्वर्ट दैट ट्रांसफर फंक्शन इनटू मेसन गेन्स फॉर्मूला। मेसन गेन फॉर्मूला में कन्वर्ट करते वी विल फाइंड आउट
द नंबर ऑफ इंटीग्रेटर्स प्रेजेंट इन द सिस्टम. तो हमें पता लग गया था कि 1/s² इसका मतलब टू इंटीग्रेटर्स प्रेजेंट होंगे. देन वी विल फॉर्म टू इंटीग्रेटर्स इन कैस्केड मोड. 1/s 1/s बना दिया हमने. एंड देन अकॉर्डिंग टू द फॉरवर्ड पाथ वी विल फॉर्म द फॉरवर्ड पाथ. एंड देन बिकॉज ऑफ द प्रेजेंस ऑफ डिनोमिनेटर वी विल नो द लूप्स ऑल्सो. एंड आफ्टरवर्ड वी विल फॉर्म द लूप्स. ये लूप फॉर्म हो गया तो हमें सिग्नल फ्लो ग्राफ मिल गया. एंड सिग्नल फ्लो ग्राफ से हमने क्या किया, जो आउटपुट ऑफ इंटीग्रेटर है उसको स्टेट वेरिएबल डिफाइन कर दिया, जैसे हम सिग्नल फ्लो ग्राफ से करते भी हैं. ठीक है, सो दिस इज फेज वेरिएबल फॉर्म. अनादर इज कैनोनिकल वेरिएबल फॉर्म. कि मुझे सिग्नल फ्लो ग्राफ जो बनाना है वो कैनोनिकल वेरिएबल फॉर्म में अगर बनाना है तो हम कैसे बनाएंगे. ठीक है, तो कैनोनिकल वेरिएबल फॉर्म में वी विल फॉर्म द ब्लॉक डायग्राम रिप्रेजेंटेशन. सो कैनोनिकल फॉर्म में मतलब अगर मेरे को ट्रांसफर फंक्शन गिवन है Y(S)(1)(U)(S) विच इज इन द फॉर्म ऑफ 3S+8 अपॉन S+2 × S+4. सेम ही क्वेश्चन है. ठीक है, हमारा जो लास्ट क्वेश्चन था वो क्या था, 3S+8 अपॉन S² + 6S+8. अभी हमने क्या किया, S² + 6S+8 के रूट्स फाइंड आउट कर दिया और उसको लिख दिया S+2 और S+4 के फॉर्म. व्हाट यू हैव टू डू इज यू हैव टू फाइंड आउट द पार्शियल फंक्शन फॉर्म. ठीक है, तो A अपॉन S+2 + B अपॉन S+4. A फाइंड आउट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमें होल ट्रांसफर फंक्शन को S+2 से डिवाइड करना पड़ेगा. एंड लिमिट क्या रखनी पड़ेगी, S→-2. जब भी मुझे रेसिड्यू फॉर्म करना होता है तो जिसके करस्पॉन्डिंग रेसिड्यू, जैसे S+2 के करस्पॉन्डिंग रेसिड्यू करना है तो S+2 से होल जो फंक्शन है उसको मल्टीप्लाई कर दो. और S+2 = 0 कब होता है, S = -2 पर, और ये वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दो तो हमें क्या मिलेगा, हमें मिलेगा 3S+8 अपॉन S+2 × S+4. तो ये तो कैंसिल हो जाएगा. S की वैल्यू अगर -2 रखेंगे तो हमें क्या मिलेगा, 3 × -2 = -6 + 8 = 2. एंड यहाँ पर -2 + 4 = 2. सो A विल बी 1 हेयर. नाउ वी हैव टू फाइंड आउट B. अब मुझे B फाइंड आउट करना है तो B भी सेम मेथड से हम फाइंड आउट करेंगे. सो B विल बी लिमिट S→-4, क्योंकि S+4 = 0 का बोला है -4 पे. वी हैव टू मल्टीप्लाई S+4 विद द फंक्शन 3S+8 अपॉन S+2 × S+4. S+4 तो कैंसिल. S की वैल्यू -4 रखेंगे तो क्या मिलेगा, 3 × -4 = -12 + 8 = -4. एंड हेयर -4 + 2 = -2. सो वी विल गेट द वैल्यू ऑफ बी एज 2. तो हमें A मिल गया, B मिल गया. अब हम इस ट्रांसफर फंक्शन को कैसे लिख सकते हैं, यू कैन राइट ट्रांसफर फंक्शन इन द फॉर्म ऑफ पार्शियल फ्रैक्शन के फॉर्म में लिख देंगे. अब अपन तो कैसे लिखेंगे, वाई एस ए हमारा आया था 1. ठीक है, तो 1 अपॉन S+2 + 2 अपॉन S+4 ये आ गया. हमारा ट्रांसफर फंक्शन क्या था, वाई एस अपॉन यू एस. अगर मैं इस यू एस को इससे मल्टीप्लाई कर दूं तो हम वाई एस को लिख सकते हैं, वाई एस विल बी इक्वल्स टू 1 × US/S+2 × US/S+4. इस फॉर्म में हम लिख सकते हैं. सो वी हैव राइट आउटपुट वाई ऑफ एस एज अ सम ऑफ टू इनपुट्स. ठीक है, तो हम कैसे लिख सकते हैं इसको ब्लॉक डायग्राम रिप्रेजेंटेशन में. ये मेरा इनपुट है यू, इसको अगर मैं 1 अपॉन S+2 से मल्टीप्लाई कर दूं तो मुझे क्या मिल जाएगा, तो हमें मिल जाएगा US × 1 + 1 अपॉन S+2. सिमिलरली अगर मैं यहाँ पर
इसको मल्टीप्लाई कर दूं गेन से 2 अपॉन s+4 से, और इन दोनों को यहाँ पर ऐड कर दूं तो मुझे क्या मिल जाएगा, मुझे यहाँ पर आउटपुट ys मिल जाएगा, ठीक है। बट अब 1 अपॉन s+2 को हमें इन द फॉर्म ऑफ इंटीग्रेटर रिप्रेजेंट करना है, तो हम कैसे कर सकते हैं। वी नो दैट ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन इज gs, और क्लोज लूप ट्रांसफर फंक्शन क्या होता है, gs अपॉन 1 plus gs into hs। तो अभी हमें क्लोज लूप ट्रांसफर फंक्शन अगर 1 अपॉन s+2 गिवन है, ठीक है, मुझे इसको कन्वर्ट करना है इन द फॉर्म ऑफ, इसको मुझे कन्वर्ट करना है फॉरवर्ड गेन में भी फीडबैक गेन में। तो अगर मैं यहाँ पर एक इंटीग्रेटर ब्लॉक लगाऊ 1 अपॉन s और गेन लगाओ 2 और इसको ऐड कर दूं, तो हमें क्या मिलेगा, gs हो जाएगा हमारा 1/s और hs हो जाएगा 2। तो विल फाइंड आउट gs इज 1 अपॉन s, 1 plus 1 अपॉन s into 2, hs इज 2। विल फाइंड आउट इट इज इक्वल टू 1 अपॉन s+2। तो हमें क्या करना है, जब भी हमारे पास ब्लॉक इस तरीके का फॉर्म में आ जाएगा 1 अपॉन s+2 और 2 अपॉन s+4, तो हमें उसको इंटीग्रेटर में कन्वर्ट करना है। तो व्हाट यू हैव टू डू इज यू हैव टू टेक इंटीग्रेटर एज द फॉरवर्ड गेन, और फीडबैक गेन क्या हो जाएगा, फीडबैक गेन हमेशा जो कांस्टेंट था वो हो जाएगा। तो हम कैसे लिख सकते हैं इसको, इसको एक्सपेंड कर रहे हैं हम ब्लॉक डायग्राम रिप्रेजेंटेशन को, तो वी कैन राइट इट एज, मैंने बोला कि फॉरवर्ड गेन हो जाएगा 1/s और फीडबैक गेन जो कांस्टेंट एसोसिएट करता तो वो क्या था 2, उसको अगर मैं ऐड कर दूं तो ये फाइनली मुझे मिल जाएगा 1 अपॉन s+2, ठीक है। सो दिस इज माइनस, बिकॉज हम नेगेटिव फीडबैक की बात कर रहे हैं ना, तो यहाँ पर ये माइनस होगा, दिस इज प्लस। तो हमने 1 अपॉन s+2 को कैसे एक्सपेंड करके लिख दिया, इस फॉर्म में दो ब्लॉक्स में। सिमिलरली 2 अपॉन s+4 को कैसे रिप्रेजेंट करना है, 2 तो कांस्टेंट है तो उसको अलग से ले जाओ, अब बचेगा क्या 1 अपॉन s+4। तो 1 अपॉन s+4 को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, विद द इंटीग्रेटर 1 अपॉन s, कांस्टेंट क्या एसोसिएट था 4, तो हमने नेगेटिव फीडबैक लगा दिया और इसको भी एक्सपेंड करके हम इसे लिख सकते हैं। एंड दिस इज ऑल्सो यूएस, क्योंकि यूएस से लिया हुआ था तो हमने इसको एक्सपेंड कर दिया। अब बट हमारे पास अभी क्या था, उस केस में तो हमारा गेन 1 था, बट इस केस में गेन क्या है 2, तो यू हैव टू अप्लाई अनादर ब्लॉक हैविंग गेन ऑफ 2, और इन दोनों का जो सम होगा, इन दोनों का जो सम होगा वो हमारा क्या हो जाएगा वाई ऑफ एस, ठीक है। तो हमने क्या किया, सबसे पहले हमने ट्रांसफर फंक्शन को पार्शियल फंक्शन फ्रैक्शन रिप्रेजेंटेशन में लिखा, देन पार्शियल फ्रैक्शन रिप्रेजेंटेशन में लिखने के बाद हमें ऑब्जर्व हुआ कि हमारे पास जो गेन है वो आ रहा है 1 अपॉन s+ सम कांस्टेंट एंड सो ऑन। सो हमने क्या किया, उसको फिर इंटीग्रेटर फॉर्म में कन्वर्ट किया। तो अब इसमें भी सेम वही करना है, आउटपुट ऑफ द इंटीग्रेटर विल बी टेकन एज स्टेट वेरिएबल, सो दिस इज x1, दिस वन इज x2, सो ये क्या होगा x1 डॉट, और ये क्या होगा x2 डॉट। तो हम x1 डॉट कैसे लिख सकते हैं, x1 डॉट में क्या क्या आ रहा है, एक तो u आ रहा है और एक क्या आ रहा है -2x1, तो x1 डॉट इज इक्वल टू -2x1 + u, एंड x2 डॉट विल बी इक्वल टू, देखो x2 डॉट क्या आ रहा है, एक तो यहाँ पर -4 x2 + u आ रहा है, तो -4 x2 + u आ रहा है। y अगर मुझे लिखना है तो y क्या है, एक तो x1 है प्लस यहाँ पर 2 x2 आ रहा है, तो हमें आउटपुट इक्वेशन पता लग गई। अब अगर मुझे इसको स्टेट स्पेस मॉडल के फॉर्म में रिप्रेजेंट करना है तो हम कैसे करेंगे, बिकॉज वी नो द इक्वेशंस नाउ, सो वी कैन राइट इट एज x1 डॉट एंड x2 डॉट, बिकॉज 2 स्टेट स्पेस वेरिएबल, क्योंकि 2 इंटीग्रेटर्स है, तो यहाँ पर आएगा -2 0 0 -4 x1 x2 + 1 1 into u, एंड y इज इक्वल टू x1 + 2 x2।
तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं x1 प्लस 2x2, ठीक है। तो यहाँ पर तुम ऑब्जर्व कर पा रहे हो कि दीज आर द रेसिड्यूज ऑफ पार्शियल फ्रैक्शन एक्सप्रेशन। ये क्या था हमारा, ए था, यह हमारा बी था, ठीक है। और ये माइनस टू माइनस फोर क्या है, ये माइनस टू माइनस फोर पोल्स ऑफ द सिस्टम है, ठीक है, पोल्स है। एंड दिस विल बी यूनिट मैट्रिक्स। तो अब हमें इतना सारा प्रोसीजर करने की जरूरत नहीं है, हमें क्या करना है, सिर्फ पार्शियल फ्रैक्शन एक्सपेंशन में कन्वर्ट करना है। जो रेसिड्यूज है वो तो तुम्हारे आउटपुट मैट्रिक्स बन जाएगी, यूनिट बी मैट्रिक्स हमेशा यूनिट मैट्रिक्स ही रहेगी, और ए मैट्रिक्स क्या हो जाएगी, जो पोल्स की लोकेशन है उसको हम लिख देंगे। तो दिस विल बी द स्टेट स्पेस मॉडल। नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन विच कैन बी आस्क्ड इन द एग्जामिनेशन इज ऑफ द फॉर्म ऑफ सॉल्यूशन, हाउ टू सॉल्व अ स्टेट स्पेस इक्वेशन। सो लेट अस डिस्कस हाउ टू सॉल्व स्टेट स्पेस इक्वेशंस। सो इफ द इक्वेशन इज x डॉट इक्वल्स टू a इंटू x ऑफ t प्लस b इंटू u ऑफ t, देन यू हैव टू फाइंड आउट द सॉल्यूशन। सो वॉट वी हैव टू डू इज there are two responses. First is, I have told you in the initial class also that response of any system is equals to free response plus forced response. So we will find out first free response and then forced response. So what do you mean by free response? Free response is response due to the initial conditions. So it is the response due to initial conditions, or we can say that when there is no input. So it is also known as zero input response, which means that ut is equals to zero. When ut equals to zero in this equation, then x dot t will become equals to a into x of t. So if you find out the Laplace transform, you can write it as x dot t ko hum kaise likh sakte hain, s into x of s minus x of 0, this is initial condition, which is equals to a into x of s. Ab is a into x of s ko hum yahan par agar le aaye to hum kaise likh sakte hain, si minus a into x of s is equals to x of 0, ठीक है। आई क्यों लिखा, क्योंकि मैट्रिक्स से हम डील कर रहे हैं, तो इसलिए एस आई माइनस ए लिख दिया। नाउ वी कैन राइट एक्स एस इज इक्वल टू एक्स जीरो अपॉन एस आई माइनस ए। तो ये तो हमारा कांस्टेंट है, ठीक है। तो अगर एक्स का इनवर्स लाप्लास फाइंड आउट करे तो हमें एक्स टी मिल जाएगा। तो एक्स टी क्या है, फ्री रिस्पॉन्स। अभी हम एक्स टी फाइंड आउट कर रहे हैं जब फ्री रिस्पॉन्स लगाए, ठीक है। तो विच इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, ये तो कांस्टेंट है, तो विच इज इक्वल टू एक्स जीरो ओनली। और एस आई माइनस ए का इनवर्स लाप्लास ट्रांसफॉर्म क्या होगा, इट विल बी इक्वल टू ई इंटू ए टी, ठीक है। और हम कैसे लिख सकते हैं, अगर लाप्लास ट्रांसफॉर्म के टर्म्स में बात करें तो एक्स एस इज इक्वल टू एस आई माइनस ए इनवर्स ऑफ एक्स ऑफ जीरो, ठीक है। और दिस एस आई माइनस ए इनवर्स को हम बोलते हैं फाई एस। सो हमारे पास क्या आया था, हमारे पास आया था एक्स एस इज इक्वल टू एस आई माइनस ए इनवर्स इंटू एक्स जीरो। एंड दिस एस आई माइनस ए इनवर्स इज ऑल्सो नोन एज रिजोल्वेंट मैट्रिक्स phi of s। ठीक है, और टाइम डोमेन में हमने फाइंड आउट कर ही लिया। टाइम डोमेन में x ऑफ t क्या आ गया था, x ऑफ t विल बी इक्वल टू x ऑफ 0 इंटू e की पावर ए टी। सो इन टाइम डोमेन phi ऑफ t क्या हो जाएगा, phi ऑफ s था si माइनस a इनवर्स। तो अगर लाप्लास इनवर्स कर दू मैं
एस आई माइनस ए इनवर्स का, तो वो मुझे क्या मिल जाएगा, फाई ऑफ टी विच इज इक्वल टू, अभी हमने फाइंड आउट किया ना क्या है, ई टू द पावर ए टी, दिस इज नोन एज स्टेट ट्रांजिशन मैट्रिक्स. नाउ वी विल फाइंड आउट द रिस्पॉन्स ड्यू टू द एप्लीकेशन ऑफ इनपुट और ऑल्सो नोन एज फोर्स रिस्पॉन्स. फोर्स रिस्पॉन्स के केस में क्या होगा, इनिशियल कंडीशन तो रहेगी, साथ में हम कंसीडर करेंगे कि हमारा आउटपुट प्रेजेंट है. ठीक है, फोर्स रिस्पॉन्स और फ्री रिस्पॉन्स दोनों को हमें एड ऑन कर देना है तो हमें टोटल रिस्पॉन्स मिल जाएगा. तो फोर्स रिस्पॉन्स ओनली ऑफ द एप्लीकेशन ऑफ इनपुट मिलता है. ठीक है, इस केस में इनिशियल कंडीशंस को हम कंसीडर नहीं करते, जीरो मान लेते हैं, और फाइनल रिस्पॉन्स जब हम निकालेंगे तो दोनों फोर्स और फ्री को ऐड कर देंगे. तो हमारे पास स्टेट इक्वेशन क्या आती है, एक्स डॉट टी इक्वल्स टू ए इंटू एक्स ऑफ टी प्लस बी इंटू यू ऑफ टी. इसका अगर मैं लाप्लास ट्रांसफॉर्म फाइंड आउट करूं तो क्या होगा, एस आई, और वी कैन राइट इट एज फर्स्ट एस इंटू एक्स ऑफ एस माइनस एक्स ऑफ जीरो ए इंटू ए इज अ कॉन्स्टेंट मैट्रिक्स सो ए एस ही रहेगा, x of s plus b is also a constant matrix which is equals to b into u of s. अब x of 0 तो क्या है, force response में 0 होता है, initial conditions नहीं होती है, तो इस matrix को हम इधर ले आएंगे, तो हम लिख सकते हैं si minus a into x of s equals to b into u of s. तो xs हम कैसे लिख सकते हैं, xs हम लिख सकते हैं si minus a inverse b into u of s. तो ये हमारा फोर्स रिस्पॉन्स हो गया. प्लस फ्री रिस्पॉन्स क्या था, फ्री रिस्पॉन्स था हमारा एस आई माइनस ए इनवर्स इंटू एक्स ऑफ जीरो. सो इन दोनों को अगर मैं ऐड कर दूंगी तो हमें फाइनल रिस्पॉन्स मिल जाएगा. सो योर टोटल रिस्पॉन्स इन लाप्लास डोमेन इज इक्वल्स टू एक्स एस इक्वल्स टू एस आई माइनस ए इनवर्स x of 0 plus si minus a inverse b into u of s. अगर टाइम डोमेन की बात करें तो टाइम डोमेन में हमें क्या करना पड़ेगा, लाप्लास इनवर्स ऑफ si minus a inverse x of 0 तो तुम्हारा कांस्टेंट है वो तो कांस्टेंट ही रहेगा, प्लस लाप्लास इनवर्स ऑफ si minus a इनवर्स b into u of s. This is your overall response from a state space model. Response क्यों बोल रही हूँ मैं, because y t is equals to c into x of t generally, because d हम हमेशा assume करके चलते हैं generally कि zero है, तो अगर c matrix से multiply कर देंगे तो हमें response मिल जाएगा. Now let us discuss some of the properties of the state transition matrix and then we will discuss some of the numericals. So the state transition matrix as I already told you that state transition matrix is phi of t and phi of s is resolvent matrix. This should be kept in mind, don't get confused. This is phi of t. ठीक है, तो इसके हम properties को discuss कर लेते हैं. Properties of STM जो numerical solve करने में बहुत useful होती है. First is at t equals to 0, because phi t क्या था, e to the power a t, so e to the power a into 0 which is equals to e to the power 0 which is equals to i, identity matrix के equal होता है. Second property is
डी बाय डी टी ऑफ फाई टी, इसका मतलब क्या होगा, डी बाय डी टी ऑफ ई टू द पावर ए इन टू टी इज इक्वल्स टू ई टू द पावर ए टी का डिफरेंशिएशन, ई टू द पावर एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है, ई टू द पावर एक्स, बट साथ में ए भी है तो ए मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ए इंटू ई टू द पावर टी। तो हम क्या कह सकते हैं कि फाइव डैश टी मतलब डिफरेंशिएशन ऑफ टी, ये फाइव टी एट टी इक्वल्स टू जीरो क्या होगा, ए के इक्वल होगा ना, क्योंकि यहाँ पर मैंने वैल्यू जीरो रखी, तो ये क्या हो जाएगा आई, तो ए इंटू आई इज ए। सो डी बाई डी टी ऑफ फाइव टी एट टी इक्वल्स टू जीरो इज इक्वल्स टू ए। ठीक है, ये कुछ दो प्रॉपर्टीज है जिसको हम न्यूमेरिकल में यूज कर सकते हैं, इट विल बी बेनिफिशियल। सो द क्वेश्चन गिवन टू यू इज यू हैव टू फाइंड आउट द ट्रांजिशन मैट्रिक्स फाई ऑफ एस निकालना है, हम पहले फाई ऑफ एस निकालना सीख लेते हैं कि कैसे निकालेंगे। तो एक्स डॉट गिवन है इन द फॉर्म ऑफ 1011 इंटू एक्स, और कुछ इनिशियल कंडीशन गिवन है हमें 1 1। अब यू हैव टू फाइंड आउट रिजॉल्वेंट मैट्रिक्स फाइव एस फाइंड आउट करना है, फाइव एस पता लग जाएगा तो लाप्लास इनवर्स करोगे तो फाइव टी भी पता लग जाएगा, ट्रांजिशन मैट्रिक्स। ठीक है, सो व्हाट यू कैन डू इज जो हमारा फाइव एस का जो तरीका है क्या है, फाइव एस इज इक्वल्स टू एस आई माइनस ए इनवर्स। तो सबसे पहले हम एस आई माइनस ए फाइंड आउट करते हैं, तो एस आई क्या हो जाएगा एस जीरो जीरो एस, क्योंकि आई विल बी टू क्रॉस टू, क्योंकि यहाँ पर ये टू क्रॉस टू मैट्रिक्स है, माइनस ए ए इज 1 0 1 1। सो एस आई माइनस ए क्या हो जाएगी एस माइनस वन जीरो जीरो माइनस वन, और यहाँ पर एस माइनस वन। ठीक है, ये तो तुम्हारी एस आई माइनस ए हो गई। देन यू हैव टू फाइंड आउट इट इनवर्स, इसका इनवर्स फाइंड आउट करोगे, तो कैसे फाइंड आउट करेंगे इनवर्स, एज आई ऑलरेडी टोल्ड यू इनवर्स फाइंड आउट करना है हमारे पास मैट, इनवर्स फाइंड आउट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, एडजॉइंट ऑफ एस ऑफ आई माइनस ए अपॉन डिटर्मिनेंट ऑफ एस आई माइनस ए फाइंड आउट करना पड़ेगा। सो हमारी एस आई माइनस ए मैट्रिक्स है क्या, वो है एस आई एस माइनस वन जीरो माइनस वन एस माइनस वन। ठीक है, एडजॉइंट फाइंड आउट करना है, तो मैंने बोला था ट्रिक बताई थी कि हम जो रो है उससे स्टार्ट करते हैं, जो लास्ट रो है लास्ट रो के लास्ट एलिमेंट से मूव करना शुरू करते हैं रिवर्स डायरेक्शन में, तो दिस विल बी एस माइनस वन, ये हो जाएगा माइनस वन। सिमिलरली ये फर्स्ट रो को पर भी रिवर्स डायरेक्शन में चलेंगे जीरो एस माइनस वन, इसका ट्रांसपोज फाइंड आउट करना है। साथ में अब हमें साइन कन्वेंशन भी लगाना है, साइन कन्वेंशन एज यू नो दिस विल बी प्लस, ये हमारा क्या होगा माइनस, तो माइनस माइनस यहाँ पर क्या बना देगा प्लस, दिस विल बी यहाँ पर माइनस, तो कोई फर्क ही नहीं पड़ता, और ये प्लस तो ये सेम रहेगा। इसका ट्रांसपोज फाइंड आउट करेंगे तो हमें क्या मिलेगा एस माइनस वन वन जीरो और एस माइनस वन, तो ये हमें एडजॉइंट ऑफ एस आई माइनस ए मिल गया डायरेक्टली। ठीक है, देन वी हैव टू फाइंड आउट डिटर्मिनेंट ऑफ एस आई माइनस ए, तो डिटर्मिनेंट फाइंड आउट करना है तो क्या होगा, डिटर्मिनेंट क्या है एस एस आई माइनस एस माइनस वन इंटू एस माइनस वन माइनस जीरो इंटू माइनस वन, तो जीरो इंटू माइनस वन तो जीरो होगा, माइनस जीरो इंटू माइनस वन, तो ये किसके इक्वल होगा डिटर्मिनेंट, डिटर्मिनेंट को हम ऐसे लिख सकते हैं एस माइनस वन के होल स्क्वायर के। तो टू फाइंड आउट एस आई माइनस ए इनवर्स हमें इसको इस मैट्रिक्स को जो एडजॉइंट एस आई माइनस ए है उसको डिवाइड करना पड़ेगा एस माइनस वन स्क्वायर, तो फाइनली हमें क्या मिल जाएगा, फाइनली हमें फाइव एस जो मिल जाएगा एस आई माइनस ए इनवर्स वो क्या मिल जाएगा, एस माइनस वन था यहाँ पर उसको हमने एस माइनस वन स्क्वायर से डिवाइड करना है। ठीक है, यहाँ पर जीरो था, यहाँ पर वन था, वन को एस माइनस वन स्क्वायर से डिवाइड करना है, और यहाँ पर भी वन था,
एस वन एस माइनस वन था तो एस माइनस वन के स्क्वायर से डिवाइड करना, तो ये तो एक एक ऑर्डर कैंसिल हो जाएगा, फाइनली जो मैट्रिक्स हमारे पास बच के आएगी वो क्या बचेगी, वन अपॉन एस माइनस वन जीरो, वन अपॉन एस माइनस वन स्क्वायर, वन अपॉन एस माइनस, सो दिस इज माई फाइव एस। अब इससे मुझे फाइव टी फाइंड आउट करना है, तो फाइव टी के लिए क्या करना पड़ेगा, लाप्लास इनवर्स ले लो, वन अपॉन एस माइनस वन का लाप्लास इनवर्स क्या होता है, वन अपॉन एस प्लस ए का लाप्लास इनवर्स अगर मुझे फाइंड आउट करना हो तो वो हमेशा इक्वल्स होता है ई टू द पावर माइनस ए टी के, तो इस केस में हमारा ए क्या है माइनस वन, तो क्या हो जाएगा ई टू द पावर टी। सिमिलरली जीरो का तो जीरो रखेंगे, यहाँ पर वन अपॉन एस माइनस वन का होल स्क्वायर है, जब भी स्क्वायर क्यूब ऐसा कुछ आने लगता है तो उसका मतलब सम टी इज ऑल्सो मल्टीप्लाइड, ठीक है, तो वन अपॉन एस प्लस ए स्क्वायर है अगर, तो हमेशा कैसे लिखेंगे टी इंटू ई टू द पावर माइनस ए टी, ठीक है, अगर यहाँ पर एन होता तो टी टू द पावर एन माइनस वन हो जाता, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा टी इंटू ई टू द पावर टी और यहाँ पर ई टू द पावर टी, तो हमें ट्रांजिशन मैट्रिक्स पता लग गई। इस तरीके से हम स्टेट ट्रांजिशन मैट्रिक्स पता लगा सकते हैं, ठीक है। So in this way, we can find out a state transition matrix. But you can see that it is quite time taking. So what we can do is that we will follow the shortcut method. As we know that x of t equals to a to the power e to the power a t. X of 0 and at t equals to 0 xt equals to x0, ये होना चाहिए। तो हम क्या करेंगे, यू विल फाइंड आउट फ्रॉम, यू विल हैव फोर ऑप्शंस ऑफ phi t, व्हाट यू हैव टू डू इज यू हैव टू फाइंड आउट phi ऑफ 0, सो लेट अस टेक दैट टॉप टेन phi t इज e t 0 t e to the power t, e to the power t, ये phi t हमने obtain किया था, तो ऐसे फोर ऑप्शन होंगे, कोई भी एक phi t को हम ले लेंगे और चेक करेंगे, जैसे मैंने ये phi t ले लिया, अब phi 0 मुझे फाइंड आउट करना है, तो e to the power 0 is 1, then 0, then t into e to the power t is 0, because t is 0 here, and then e to the power 0 is 1 here, so we know phi of 0, and then to find xt, मतलब xt क्या होना चाहिए, xt x जीरो के इक्वल होना चाहिए, ठीक है, तो अब हमने क्या किया e to the power a t में at t equals to zero रख के phi zero फाइंड आउट कर लिया, देन वी विल फाइंड ऑफ x जीरो, तो x जीरो तो गिवन है क्वेश्चन में, क्या गिवन है, x जीरो इज 1 एंड 0, तो हम चेक कर लेते हैं क्या आता है, दिस इज 2 क्रॉस 2 मैट्रिक्स एंड दिस इज 2 क्रॉस 1 मैट्रिक्स, सो इट इज इक्वल टू 1 इंटू 1 प्लस 0 इंटू 1, 1 इंटू 1 प्लस 0 इंटू 0, सो इट इज इक्वल टू 1 ओनली, 0 इंटू 1 प्लस 1 इंटू 0, इट इज 1 0, सो एज वी नो द प्रॉपर्टी दैट एक्स टी is equals to x of 0, it is satisfied here. हमने क्या किया, यहाँ पर xt obtain करना चाहा, तो xt क्या हो रहा था, x0 के equal होना चाहिए था, तो हमने e to the power at, जो भी phi t matrix की options में से, तो options देखे, तो first option में से phi t matrix को select किया, then उसको x0 से multiply किया, और देखा कि वो same आ रहा है क्या, मतलब xt equals to x0 आ रहा है कि नहीं, ठीक है, देन यू कैन फाइंड आउट कि यही सही है, तो दिस इज शॉर्टकट मेथड। नाउ लेट अस टेक अनदर एग्जांपल,
in which initial state of the system of the state space model is given as alpha at 0 and the eigenvalues are given as plus lambda 1 and plus lambda 2. अगर आइगन वैल्यूज गिवन होती है तो हमेशा स्टेट मैट्रिक्स क्या होगी, स्टेट मैट्रिक्स विल बी डायगोनल मैट्रिक्स. हमने जब डायगोनल कैनोनिकल फॉर्म पढ़ा था तो उसमें पढ़ा था कि अगर पोल की लोकेशन हमें गिवन है तो ए मैट्रिक्स विल बी अ डायगोनल मैट्रिक्स. तो हमने डायगोनल मैट्रिक्स फॉर्म कर ली. अब इस क्वेश्चन में यू हैव टू फाइंड आउट एक्स ऑफ टी, ये कैलकुलेट करना है विथ जीरो इनपुट. पहले बता दिए कि जीरो इनपुट है तो एक्स ऑफ टी क्या होगा, जब जीरो इनपुट अप्लाई होगा एक्स ऑफ टी विल बी ई टू द पावर ए टी इंटू एक्स ऑफ जीरो. ठीक है, अब हमें पता है कि ई टू द पावर ए टी इज इक्वल टू लाप्लास इनवर्स ऑफ एस आई माइनस ए का होल इनवर्स. ठीक है, तो हम एस आई माइनस ए फाइंड आउट करेंगे. एस आई विल बी एस जीरो जीरो एस माइनस ए विल बी लैम्ब्रा वन जीरो जीरो लैम्ब्रा टू. तो एस आई माइनस ए विल बी एस माइनस लैम्ब्रा वन जीरो देन जीरो एंड एस माइनस लैम्ब्रा टू. दिस इज योर एस आई माइनस ए. आई हैव टोल्ड यू देन दैट व्हेन द मैट्रिसेस इज हैविंग ओनली डायगोनल एलिमेंट्स, उस केस में जब भी मुझे इनवर्स फाइंड आउट करना है तो इनवर्स क्या होगा, वन अपॉन द एलिमेंट जो डायगोनल में प्रेजेंट है. तो एस आई माइनस ए इनवर्स क्या हो जाएगा, एस आई माइनस ए इनवर्स हो जाएगा वन अपॉन एस माइनस लैम्ब्रा वन जीरो जीरो वन अपॉन एस माइनस लैम्ब्रा टू. ठीक है, तो ये हमारा एस आई माइनस ए इनवर्स आ गया. अब मुझे इसका लाप्लास इनवर्स लेना है बिकॉज आई वॉन्ट टू फाइंड आउट ई टू द पावर ए टी. ठीक है, तो वन अपॉन एस माइनस लैम्ब्रा वन का लाप्लास ट्रांसफॉर्म क्या होगा, ई टू द पावर लैम्ब्रा वन टी जीरो जीरो ई टू द पावर लैम्ब्रा टू टी. सो हमें ई टू द पावर ए टी पता लग गया एंड वी नो दैट एक्स ऑफ जीरो इज इक्वल टू एल्फा एंड जीरो, ये हमें पता है. तो एक्स ऑफ टी वी कैन फाइंड आउट x of t क्या होगा, e to the power at into x of 0. तो e to the power at क्या है, e to the power lambda 1 t 0 0 e to the power lambda 2 t. this is e to the power at matrix and then x of 0 is alpha and 0. so after multiplying you can get this is alpha and zero. तो x of t क्या हो जाएगा, e to power lambda 1 t into alpha plus zero. तो zero तो zero रहेगा. ठीक है, zero into alpha will be zero plus e to the power lambda 2 t into zero will be zero. so your x t will be alpha into e to the power lambda 1 t and zero. so let us discuss some of the previous year questions. This question has been asked in GATE 2002. The system given to you is x dot equals to 2004 x plus 11 into u, y is equals to 40 x. It is given that input u is unit impulse and with zero initial conditions. This all is given to you. The output y you have to calculate. So what we know is that x of s is equals to si minus a inverse into x of s
x of 0, sorry, it is 0 only, plus si minus a inverse b into u of s. It is given that the initial conditions are 0. So this whole term that cancel out, and x of s will now become equals to si minus a inverse b into u of s. So we will find out si minus a inverse first. So si minus a inverse is, this is S matrix minus a. A is given to us is 2, 0, 0, 4. So the si minus a matrix is S minus 2, 0, 0, S minus 4. As we know that if the matrix is diagonal in nature, then inverse of that matrix is 1 upon the diagonal element. So it is equal to 1 upon S minus 2, 0, 0, 1 upon S minus 4. This is known to us. Now what we have to do to find x of s is S of I minus of A inverse B into U of s. As we know that input is unit impulse, so U of s is equal to 1 only. So we have to multiply si minus a inverse with b to get x of s. So x of s is si minus a inverse, which is equal to 1 upon s minus 2, 0, 0, 1 upon s minus 4. And then I will write b. B matrix is 1, 1. So x of s is 1 upon s minus 2 into 1 plus 0 into 1 is 0 only, then 0 into 1 is 0 plus 1 upon s minus 4. So this is my xs. So from this I will find xt as Laplace inverse of xs. So kya ho jayega 1 upon s minus 2 ka e to the power 2t, or 1 upon s minus 4 ka kya ho jayega e to the power 4t. Ye hame pata lag gaya. अब हमें पता करना है y of t. तो y of t किसके इक्वल है? y of t इक्वल टू है 4, 0, x. x मतलब x1, x2. तो हमें x1, x2 पता है. तो हम 4, 0 को अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूं यहाँ से, तो मुझे y of t मिल जाएगा. तो y of t क्या हो जाएगा? 4 into e to the power 2t. Because 0 into something will be 0. So your answer is 4 into e to the power 2t. Now let us discuss another question in which you have to find out whether the system is controllable and stable or not. So the question is asked in GATE 2002, where x dot is equals to 2305 x plus 10 into u. You have to comment on the controllability and stability. So controllability ke liye maine kya bola tha, controllable matrix form karenge, wo kya hogi, a into b, because n equals to 2, so a to the power n minus 1 kya ho jayega, a only. Theek hai. So for that we have to find out ab. So ab kaise find out karenge, a given hai 2, 3, 0, 5, then 1, 0. This is given. So this is 2, 3, 0, 5, 1, 0. From this we can get AB. AB is equal to 2 into 1 plus 3 into 0, which is equal to 2. 0 into 1 will be 0 plus 5 into 0 will be 0. So AB is 2, 0. So B matrix is 1, 0 and AB is 2, 0. You can clearly observe that here one row is 0. So the rank is 1 here. So it is uncontrollable. Or the short trick which I told you is, you have to just find out determinant of QC.
ठीक है, तो ये हमारा क्यू सी बनी, तो क्यू सी का डिटर्मिनेंट फाइंड कर दे तो क्या आ रहा है, 1 × 0 −2 × 0 विच इज बी इक्वल्स टू 0। तो इससे भी हम कह सकते हैं कि सिस्टम इज अनकंट्रोलेबल, ठीक है। अब वी हैव टू कमेंट ऑन द स्टेबिलिटी, सो टू कमेंट ऑन द स्टेबिलिटी वी हैव टू फाइंड आउट द पोल्स। एज आई ऑलरेडी टोल्ड यू दैट फ्रॉम द ट्रांसफर फंक्शन टू स्टेट स्पेस मॉडल हाउ टू फाइंड द स्टेबिलिटी ऑफ एनी स्टेट स्पेस मॉडल। मैंने बोला था कि यू हैव टू फाइंड आउट जस्ट डिटर्मिनेंट ऑफ एस आई माइनस ए फाइंड आउट करना है मुझे, इक्वल टू 0 करेंगे तो हमें पोल्स की लोकेशन मिल जाएगी एंड देन वी कैन गिव द स्टेटमेंट। सो एस आई माइनस ए इज दिस इज एस आई एंड माइनस ए इज 2, 3, 0 एंड 5, सो इट इज इक्वल टू एस माइनस 2, 0 माइनस 3 इज माइनस 3, 0 माइनस 0 विल बी 0 एंड दिस इज एस माइनस 5, सो दिस इज एस माइनस 8 मैट्रिक्स। We have to find out determinant. So what we have to do is just we have to cross multiply. So determinant is s minus 2 into s minus 5. This is minus minus 3 into 0. So this term is 0 only. So from this we can know that at s equals to 2 and at s equals to 5, this characteristics equation is equals to 0. So 2 and 5 are the roots of this characteristics equation, or we can say the poles of the system. So for the stability of the system, the pole should lie on the left half plane. But we can see that these are lying in the right half plane. So the system is unstable only. Okay. Now let us take another question. This question has been asked in GATE 2005 and it is two part question. The system is given as x dot t equals to 0, 1, 0, minus 3 into x of t plus b. B matrix is given as 1, 0, u of t, and initial condition given to you is minus 1, 3 transpose. And input applied is unit step. So input is unit step. You have to find the state transition matrix, that is phi of t, and state transition equation. So let us find state transition matrix first. So we know that state transition matrix phi of t is equals to Laplace inverse of SI minus A inverse. So first of all we will find SI minus A matrix. So this is my SI matrix and A matrix is 0, 1, 0, minus 3. So our SI minus A matrix is S minus 0 will be S, 0 minus 1 will be minus 1, 0 minus 0 will be 0, and here it is S plus 3. So this is our SI minus A matrix. Now to find inverse, we have to find out first adjoint of SI minus A. So adjoint of SI minus A is just we have to take the last row and start from last element. So yahan par kya ho jayega, S plus 3, then 0, then fir next row ko start karenge minus 1 and S. You transpose or you have to apply sign convention. So this is plus, this is minus, this is will be minus,
सो ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, एंड दिस विल बी प्लस, तो ये प्लस ही रहेगा. सो अवर एस आई माइनस ए मैट्रिक्स विल बी एस प्लस 3 0 1 एंड एस. एंड टू फाइंड आउट एस आई माइनस ए इनवर्स वी हैव टू डिवाइड एडजॉइंट एस आई माइनस ए विद डिटर्मिनेंट एस आई माइनस ए. तो डिटर्मिनेंट ऑफ एस आई माइनस ए क्या होगा, क्रॉस मल्टीप्लाई अगर मैं करूंगी एस आई माइनस ए मैट्रिक्स को, तो फाइंड डिटर्मिनेंट एस आई माइनस ए इज इक्वल्स टू एस इंटू एस प्लस 3. यही होगा, इसको हम अगर एडजॉइंट वाली मैट्रिक्स से डिवाइड कर दे तो हमें एस आई माइनस ए इनवर्स मिल जाएगा. सो व्हाट वी विल डू इज वी विल डिवाइड इट, हम यहाँ पर डिवाइड कर रहे हैं 1/s इंटू एस प्लस 3 से. सो फाइनली एस आई माइनस ए इनवर्स मैट्रिक्स विल बी 1/s देन 1/s इंटू एस प्लस 3 देन 0 देन हेयर विल बी 1/s+3. अब अगर इसका हम लाप्लास इनवर्स फाइंड आउट कर ले तो हमें पाई ऑफ टी मिल जाएगा. सो द मैट्रिक्स एस आई माइनस ए इनवर्स इज दिस. फ्रॉम दिस मैट्रिक्स वी विल फाइंड द लाप्लास इनवर्स टू ऑप्टेन स्टेट ट्रांजिशन मैट्रिक्स. सो आवर मैट्रिक्स इज 1/s 1/s इंटू एस प्लस 3 then 0 and then 1/s+3. Laplace inverse of 1/s is 1 only. Then 0 ka to 0 rahega. 1/s+3 ka e to the power minus 3t. To find Laplace transform of 1/s and s plus 3, we have to convert it in partial fraction form. So, a/s plus b/s+3. A ko find karna hai, to s se multiply kar dena aur s equals to 0 rakhenge. तो हमें ए मिलेगा 1/3 एंड बी फाइंड आउट करना है तो एस प्लस 3 से इसको डिवाइड करेंगे और एस की वैल्यू -3 रखेंगे तो बी मिल जाएगा -1/3. सो वी विल गेट दैट 1/3 एस -1/3 एस प्लस 3. 1/3 तो कांस्टेंट ही रहेगा और 1/s का लाप्लास ट्रांसफॉर्म क्या था, 1 लाप्लास इनवर्स. माइनस 1/3 तो कांस्टेंट था इंटू 1/s+3 का लाप्लास इनवर्स क्या है, e टू द पावर -3t. तो हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पर, 1/3 कॉमन लिया, 1 - e टू द पावर -3t. दिस इज अवर स्टेट ट्रांजिशन मैट्रिक्स. नाउ यू हैव टू फाइंड आउट स्टेट ट्रांजिशन इक्वेशन ऑल्सो. सो the state transition equation will be, as we know that state transition equation is xt equals to Laplace inverse of si minus a inverse into x of 0 plus Laplace inverse of si minus a inverse into b into u of s. ये होना चाहिए. तो अभी अपन ने Laplace inverse si minus a inverse तो calculate कर लिया, तो क्या आया, वो आया था हमारा 1/3 1 - e टू द पावर -3 0 एंड e टू द पावर माइनस 3. इसको अगर मैं x ऑफ 0 गिवन है -1 और 3 इससे मल्टीप्लाई करूं तो हमें क्या मिल जाएगा, हमें मिल जाएगा 0 इनपुट रेस्पॉन्स. ठीक है, क्योंकि रेस्पॉन्स टोटल क्या है, 0 इनपुट प्लस 0 फोर्स. तो हम पहले अभी फर्स्ट पार्ट का सॉल्यूशन कर रहे हैं, तो क्या होगा ये 1 - -1 - 1 देन 1/3 - 3 तो 3 और 3 कैंसिल आउट, यू हैव लेफ्ट विद +1 - e टू द पावर -3. दिस 1 और 1 ऑल्सो गेट कैंसिल आउट. सिमिलरली 0 - -1 - 0 एंड e टू द पावर -3 - 3 - e टू द पावर -3t. सो दिस विल बी योर फर्स्ट पार्ट.
To obtain second part, what we have to do is you have to find out Laplace inverse of SI minus A inverse B into U of S. इस पूरे का find out करना है. तो SI minus A inverse तो हमने find out किया था. वो क्या आया था अपना? 1 by S, then 1 by S into S plus 3, then 0 and here 1 by S plus 3. ये तो हम find out कर चुके हैं. इसको multiply करना है B से. B matrix given है तुम्हें. 1, 0 and then U of S. We have given that input is unit step. So U of S is equals to. So input given है हमें कि unit step input है and Laplace transform of unit step will be 1 upon S. तो हमें इसको 1 upon S से multiply करना है. So, what we get is, we will multiply, this is 1 upon S, मतलब हम इसको अगर मैं यहाँ से multiply करूँ, तो इसको मैं ऐसे लिख सकती हूँ 1 upon S, और 0 को multiply करें, तो 1 upon S तो 0 ही रहेगा, तो this is overall, SI minus A inverse B into U of S. Then, when you multiply first element with this, 1 upon S into 1 upon S, you will find it is equals to 1 upon s square plus 1 upon s into s plus 3 into 0 will be 0. So that will be 0 only. And then next 0 into 1 upon s will be 0 and 1 upon s plus 3 into 0 will be 0. So we have obtained 1 upon s square and 0 as Laplace inverse of SI minus A inverse B into U of S. So what we have to do is, मुझे x of t obtain करना है, तो x of t इसका क्या होना चाहिए? Laplace inverse of 1 upon s square और 0, ये हमें find out करना है. तो Laplace inverse of 1 upon s square क्या हो जाएगा? T into e to the power क्या होगा? 1 upon s square के केस में देखो, 1 upon s का होता है 1, 1 upon s square का क्या हो जाएगा? T into e to the power 0, तो e to the power 0 तो 1 ही रहेगा and 0 का Laplace transform 0, so we will get it as T and 0. तो अगर ये response 0 input response plus force response को हम ऐड कर ले, तो हमें ओवरऑल रिस्पांस मिल जाएगा. तो ओवरऑल रिस्पांस अपना क्या आ जाएगा? ओवरऑल रिस्पांस विल बी 10, दोनों को ऐड करके लिख देंगे तो हमारा ओवरऑल रिस्पांस आ जाएगा. ठीक है, तो -e to the power -3t plus t. तो x of t will be equals to t minus e to the power minus 3t और second क्या हो जाएगा? 3e to the power minus 3t plus 0. तो it is equals to this. So this is known as state transition equation. Now let us discuss one more question. So we have to find out the transfer function from a state space model. So let us take an example for this. So what is given to the question is, this is the question which is asked in 2014. The state space model is x1 dot equals to x2 dot is equals to 0, 1, minus 1, minus 1, x1, x2 plus
01 u. This is state space model, and y is output equation, which is given as 10 x1 x2. If u is unit step, given hai ki u unit step hai, so you have to find out, steady state error. So to obtain steady state error, what we have to do is, we have to know that, because error is r of s minus y of s. ठीक है, इसका मुझे फाइंड आउट करना है स्टडी स्टेट एरर ये क्या होगी. ठीक है, तो r ऑफ s रेफरेंस इनपुट है, रेफरेंस क्या है हमारा, और y ऑफ s. ठीक है, तो हमें द स्टडी स्टेट एरर फाइंड आउट करनी होगी, मतलब ESS विच इज इक्वल्स टू लिमिट t टेंस टू इन्फिनिटी e टू द पावर e t. अगर हम फाइनल वैल्यू थ्योरम लगाए तो वो किसके इक्वल होगी, s इंटू e टू द पावर s, वेयर s टेंस टू जीरो. ठीक है, सो वी हैव टू फाइंड आउट y ऑफ s. y ऑफ s फाइंड आउट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, y ऑफ s फाइंड आउट करने के लिए मुझे पहले x ऑफ s फाइंड आउट करना पड़ेगा. और x ऑफ x क्या होगा, एस आई माइनस ए इनवर्स फाइंड आउट करना पड़ेगा इस केस में. तो वी हैव टू फाइंड आउट एस आई माइनस ए इनवर्स इन दिस केस. सो आर ऑफ एस इज your reference input, we are given that input is unit step. So r of s is 1 upon s minus, we have to find out y of s here. So let us start. First we will find x of s and then we will find y of s. So x of s is si minus a inverse into x of 0 plus si minus a inverse b into u of s. So si matrix is s 0 0 s minus a. So our a matrix is 0 1 minus 1 and minus 1. So the overall si minus a matrix will be, it is equals to s minus 1 1 and s plus 1. To find the inverse, we have to find out adjoint s minus a is equals to, we have to start with the last row, last element. So kya ho jayega, s plus 1 fir 1, then is row mein bhi minus 1 s. You have to find out transpose and along with sign convention. So this will be plus, this will be minus, this will be minus, so minus minus kya ho jayega, plus, and this will be plus, so a plus hi rahega. तो एडजॉइंट एस आई माइनस ए क्या हो जाएगा, एस प्लस वन माइनस वन वन एस. एंड इफ इट डिवाइडेड विद बाय डिटर्मिनेंट देन वी विल फाइंड आउट एस आई माइनस ए इनवर्स. तो डिटर्मिनेंट क्या है, डिटर्मिनेंट विल बी एस इंटू एस प्लस वन माइनस माइनस वन इंटू वन. सो वी विल फाइंड आउट आउट इट इज इक्वल टू एस स्क्वायर प्लस एस plus 1. So si minus a inverse matrix will be will now be equals to 1 upon determinant s square plus s plus 1 into s plus 1 1 minus 1 and s. This is our si minus a inverse matrix. So in this question
If I repeat the question for you, the question is, consider the system described by the following state space equations. Equations are given to you. If u is a unit step input, then the steady state error of the system is. ठीक है, स्टडी स्टेट एरर मुझे फाइंड आउट करना है. तो हमने, बिकॉज देर इज नो इनिशियल कंडीशन गिवन टू अस, तो हम ये एस स्क्वायर प्लस एस प्लस वन है. तो जब मुझे इनिशियल कंडीशन गिवन नहीं है, तो वी विल टेक एक्स ऑफ जीरो इक्वल टू जीरो. सो एक्स ऑफ एस विल बी एस आई माइनस ए इनवर्स बी इंटू u of s. तो एस आई माइनस ए इनवर्स तो हमें आइडेंटिफाई हो गया, वन अपॉन एस स्क्वायर प्लस एस प्लस वन, एस प्लस वन वन माइनस वन एस. बी मैट्रिक्स गिवन टू यू इज जीरो वन एंड u इनपुट इज, इनपुट गिवन टू यू इज स्टेप इनपुट, इट मीन्स लाप्लास इज वन अपॉन एस. इफ आई मल्टीप्लाई दिस विद बी मैट्रिक्स, we'll find it as 0 into 1 upon s will be 0 and 1 upon 1 plus s will be 1 upon s. So if I multiply this, we will find xs as 1 upon s square plus s plus 1. S plus 1 into 0 will be 0, plus 1 into 1 by s will be 1 by s, minus 1 into 0 will be 0, plus s into 1 by s will be 1. So this is our xs. Now I have to find out ys. Ys will be c into x of s. C is given to us as 1, 0. So what we will do is, we multiply matrix C with x of s. So C of s, sorry, c into x of s. So c will be 1, 0 and x of s will be 1 upon s square plus s plus 1 to 1 upon s, and this it is 1. So because y of s is c into x of s, so 1 into this plus 0 into 1. So ye to cancel ho, 0 into something to 0. So hamare paas kya bachega? Hamare paas bachega 1 upon s into s square plus s plus 1. So we know ys as 1 upon s into s square plus s plus 1. Now to find the steady state error, what you have to do is, steady state error ess kya tha? Ess tha rs, that is reference input, minus ys. Theek hai? Limit s tends to 0 into s, क्योंकि मैंने बोला था ess in terms of time domain होता है, sorry ess अगर मुझे time domain के terms में निकालना है तो क्या होगा, t tends to infinity e of t, और अगर final value theorem लगाए तो limit s tends to 0 s into e of s करना होगा. ठीक है, तो हमारे पास es था rs minus ys, इसको मुझे s से multiply करना है. तो हमारे पास s, आर एस था हमारा 1 बाय s बिकॉज यूनिट स्टेप था, माइनस 1 बाय s इंटू एस स्क्वायर प्लस एस प्लस 1. व्हेन यू अप्लाई लिमिट s टेंड्स टू 0, व्हाट यू विल फाइंड इज दिस s विल गेट कैंसिल विद s, सो द वैल्यू लेफ्ट विल बी 1, एंड हियर दिस s गेट कैंसिल विद s, एंड व्हेन यू पुट s इक्वल्स टू 0, देन दिस इज 0 प्लस 1. So the value will left will be 1. So 1 minus 1 will be equals to 0. So the steady state error for this state space model will be 0. Thank you for your time and keep practicing.